आज हम दिखाने वाले हैं सैमसंग 13 बटन वॉशिंग मशीन पीसीबी बोर्ड। ये है सैमसंग 13 बटन वॉशिंग मशीन पीसीबी बोर्ड। इसमें दिखा है आपको 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 बटन वाला सैमसंग पीसीबी बोर्ड है। इसका बैक साइड ये है। आपको ये पीसीबी बोर्ड चाहिए तो अब हमारा यूट्यूब में कमेंट कीजिए। आपका पीसीबी का क्वालिटी एकदम परफेक्ट है। अब देख लीजिए इसका क्वालिटी भी किस चीज़ से है। ये सब बॉक्स पीसी आएगा। आपको चाहिए तो हम होलसेल में भी दे सकते हैं और रिटेल में भी दे सकते हैं। आपको रिटेल चाहिए और होलसेल चाहिए, इसका दाम सब आप कमेंट कीजिए, उसका रिप्लाई ज़रूर मिल जाएगा आपको। ये सैमसंग 13 बटन वॉशिंग मशीन टॉप लोड का है, ठीक है। ये इसके बाद इसका वेलपूल का पीसीबी है। ये वेलपूल टॉप लोड वॉशिंग मशीन का है। देख लीजिए इसका डिस्प्ले मॉडल है ये। और इसका कलर जो है वायर का जैक है वो 3 4 7 कलर का है जैक। ये वेलफुल का टॉप लोड, वेलफुल टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। ये सब अब बॉक्स पीसी है, हम आपके लिए खोल के बता रहे हैं। आपको ये भी ऑल ओवर इंडिया आपको सप्लाई मिल जाएगा, होलसेल और रिटेल। आपको किसी को चाहिए तो आप कमेंट में आपका नंबर दे सकते हैं और हमारे लिंक में नंबर दिया हुआ रहेगा, उसको कॉल करके कंफर्म कर सकते हैं। ये नंबर लिंक लो आप सैमसंग टॉप लोड 4 बटन वाला पीसीबी इसका है। 4 बटन वाला पीसीबी सैमसंग वॉशिंग मशीन का टॉप लोड वाला। ये सब न्यू है, बॉक्स पीसी है, सब बॉक्स पीसी है तो बॉक्स में से मिल जाएगा। ये भी होलसेल भी रिटेल दोनों भी है। और ये वाला एलजी पीसीबी बोर्ड है। ये वाला एलजी का नया पीसीबी बोर्ड है, टॉप लोड का है। मैं बता रहा हूँ आपका सर का टॉप लोड पीसीबी है। ये बैक साइड है, फ्रंट साइड है। ये सब एलजी वाला कितना बटन है? इसमें कितना बटन है? 1 2 3 4 5 6 7 8 बटन वाला है। ये 8 बटन वाला एलजी टॉप लोड वॉशिंग मशीन का है। नेक्स्ट हम दिखाने जा रहे हैं सैमसंग 13 बटन। सैमसंग 13 बटन, ये सैमसंग 13 बटन पीसीबी है, नया पीस है। 13 बटन आपको दिख रहा है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 बटन वाला सैमसंग पीसीबी बोर्ड। ये किसी को चाहिए आप कमेंट में नंबर दीजिए और दिया हुआ नंबर पे कॉल कीजिए। ये भी हम ऑल ओवर इंडिया रिटेल एंड होलसेल दोनों भी मिल जाएगा आपको। अब अगले देखने वाले वेलफुल पीसीबी बोर्ड M4 मॉडल, M4 123 बोलेंगे इसको। M4 123 मॉडल पीसीबी बोर्ड है। ये इसका पीस है, ये 2 पीस है। देखिए 2 पीस विथ डिस्प्ले मॉडल। 7 बटन आएगा इसमें, 7 बटन विथ डिस्प्ले आएगा। ये M4 वेलफुल 123 मॉडल बोलेंगे, रेगुलर मॉडल। ये रेगुलर से आपको मूविंग मॉडल है, बहुत ज़्यादा मूविंग मॉडल। ये इसको भी आपको होलसेल एंड रिटेल दोनों में भी मिल जाएगा। नेक्स्ट हम पीसीबी देखने जा रहे हैं वो हायर का है, स्मॉल बोर्ड। हायर पीसीबी स्मॉल बोर्ड, ये बहुत कॉम्पैक्ट से आएगा हायर में। ये हायर पीसीबी बोर्ड है, कॉम्पैक्ट मॉडल है। देख लीजिए इसका ये है, ये डिस्प्ले आएगा इसमें। कॉम्पैक्ट मॉडल हायर सब मैं अब तक दिखा रहा हूँ, सब पीसीबी का है, टॉप लोड का ही दिखा रहा हूँ सब टॉप लोड। और उसके बाद आपको कोई ब्रांड चाहिए पीसीबी में, कोई ब्रांड भी आपको चाहिए वो आपको मिल जाएगा। कोई ब्रांड भी होगा हमसे, आपको रिटेलर और होलसेल में दोनों भी मिल जाएगा। कोई कंपनी वाला पीसीबी बोर्ड वो टॉप लोड रहेगा और फ्रंट लोड रहेगा, आपको दोनों भी मिल जाएगा। अब हमसे खरीद सकते हैं। ये दूसरा मैं बताना जा रहा हूँ, वेलपूल सेम M4 मॉडल 123 मॉडल है और इसमें डिस्प्ले नहीं रहेगा,
सेम वेलपुल मॉडल ये है, सेम का सेम अगले दिखाया था वैसा ही सेम है, वही मॉडल है, मगर इसमें डिस्प्ले नहीं आएगा। वेलपुल 123 मॉडल कहेंगे इसके, बहुत मूविंग मॉडल है। ये पीसी बोर्ड चाहिए तो भी आप काउंट कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। और एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन और कुछ आपका पीसीबी और वॉशिंग मशीन का मटेरियल, एसी का मटेरियल कुछ नहीं मिल रहा है आपको इधर से, वो सब का मटेरियल भी इधर मिल जाएगा, होलसेल में मिल जाएगा। और कुछ आप चाहिए ये 3 आइटम, फ्रिज आइटम भी मिल जाएगा आपको, फ्रिज आइटम भी हम होलसेल कर रहे हैं। और आपको क्या मटेरियल चाहिए वो कमेंट कीजिए, कमेंट वगैरह से हम आपको रिप्लाई दे देंगे, और चाहिए आप ले सकते हैं। और एक पीसीबी है मेरे पास, वो हायर वाला है, ये हायर वाला पीसीबी बोर्ड है, ये 4 बटन वाला का नया पीसीबी है, 4 बटन वाला। आपका पास कोई वॉशिंग मशीन है, आपको पीसीबी बोर्ड कभी भी हमको सैंपल का फ़ोटो दिखाना पड़ेगा, मगर इसमें बहुत मॉडल्स आ रहा है आपको, उसके लिए सैंपल का फ़ोटो दिखाएंगे ना आपको, वो सही मॉडल मिल जाएगा आपको। ये हायर वाला पीसीबी बोर्ड है, मॉडल पीसी बोर्ड हम करेगा। और आपको क्या मॉडल आपको मैं आपने बताया था, सब पीसीबी आके टॉप लोड का ही दिखाया था। आपको फ्रंट लोड चाहिए तो फ्रंट लोड भी मिल जाएगा आपको, कोई भी जगह में है तो कुरियर भी अपने पास चलता है, कुरियर में आपको दे सकते हैं आप। क्या क्या मटेरियल, डी स्केल चाहिए और IFB लिक्विड चाहिए, वो सा भी है तो आप ज़रूर ले सकते हैं। और हम इनलेट वाल चाहिए, वॉशिंग मशीन, IFB, LG, सैमसंग, ये सब का इनलेट वाल भी मिल जाएगा। ये फ्रंट लोड का 3 वे वाल है, ये फ्रंट लोड का 3 वे वाल, ये IFB का आता है, देख लीजिए फ्रंट लोड का 3 वे वाल, ये 3 वे वाल है फ्रंट लोड का, आप चाहिए तो ये भी ले सकते हैं। और उसके बाद मेरे पास है और एक ये LG टॉप लोड का है, फ्रंट लोड नहीं टॉप लोड का सिंगल वाल, ये इधर से देख लीजिए, ये सिंगल वाल है। इससे आपको कुछ पानी का कंप्लेन आ रहा है, पानी नहीं अंदर आ रहा है, मशीन ऑन करेगा वो पानी नहीं आ रहा है उससे, ये वाल्व ख़राब होने से वो पानी का कंप्लेन आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा पानी अंदर नहीं आएगा। तो जब ये वाल्व ख़राब हो जाएगा, ये टिक जाएगा ना, आपको मशीन ऑन करेगा, पानी इनलेट नहीं आएगा, जब ये बदली करेंगे तो आपका वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये इनलेट वाल्व है LG का सिंगल वाल्व। और उसके बाद मेरे पास ये भी सिंगल वाल्व है, ये वेलपुल का कंपनी का है, वेलपुल कंपनी का सिंगल वाल्व, सेम इसका भी यही काम आता है। ये सिंगल वाल्व सबका एक ही काम आता है, जो पानी इनलेट करने का, जो इसमें कुछ कंप्लेंट आएगा तो वो पानी रुक जाएगा, पानी नहीं सीधा आएगा, उसका वजह से ये चेंज करना पड़ता है। ये वेलपुल का सिंगल वाल्व, सैमसंग DC डोर लॉक, सैमसंग डोर लॉक फ्रंट लोड, ये सैमसंग का है, सैमसंग DC फ्रंट लोड है, डोर स्विच, सैमसंग DC फ्रंट लोड डोर स्विच, इसको फ्रंट लोड डोर स्विच कहते हैं। ये सैमसंग वाला का है और DC है, इसमें AC नहीं DC वाला है, DC का है होता है ये स्विच, ये डोर स्विच DC है। फ्रंट लोड सीमेंस, और फ्रंट लोड सीमेंस से डोर स्विच, ये फ्रंट लोड सीमेंस कंपनी वाला का है, सीमेंस कंपनी का फ्रंट लोड डोर स्विच, ये भी फ्रंट लोड का है, ये सीमेंस कंपनी में आएगा इसका। ये डोर स्विच फ्रंट लोड वाला का है, सीमेंस कंपनी का। बोश, ये बोश कंपनी का है, बोश कंपनी का डोर स्विच है, ये भी फ्रंट लोड का है, बोश कंपनी का डोर स्विच फ्रंट लोड का है। इसका देखिए, आपको कुछ चाहिए, आपका क्या मशीन होता है, आपका क्या मॉडल होता है, आपको हम पीछे भिजा दिए तो आपको और आसान लगेगा। सीमेंस वाल्व, ये रेयर पीसी, सीमेंस कंपनी का 2 वे वाल्व है, सीमेंस कंपनी का 2 वे वाल्व, रेयर मॉडल करेगा और सीधा, ये बहुत मार्केट में नहीं मिलेगा, ये रेयर मॉडल है। वो जब अब आ रहा है मॉडल, सब नया मॉडल आ रहा है, ये आपको बहुत रेयर मॉडल है, ये भी हमारे पास आपको मिल जाएगा। ये सबका होलसेल और रिटेल दोनों भी आपको मिल जाएगा। जो कस्टमर होता है, आप रिटेल खरीदना चाहते हैं, हमसे रिटेल खरीद सकते हैं। जो आपके पास दुकान है, आप दुकान में आपको चाहिए मटेरियल चाहिए, उसको भी कॉल करके कंफर्म करके रिटेल से खरीद सकते हैं, होलसेल से भी खरीद सकते हैं। आपको कैसा चाहिए वैसा मिल जाएगा, सबका कुरियर इधर से चालू है।
अब कैसा चाहिए आपको इसमें कमेंट में दीजिए ठीक है धन्यवाद SS4